है दोस्तों, तो आज हम देखने वाले स्टीयरिंग रैक कैसे चेक करें। ये देखिए आपके सामने स्टीयरिंग रैक ये पूरी तरह से ख़राब हो गई है। ये उसका पिनियन मतलब जहाँ से हम घुमाते हैं, आपको कुछ नहीं, ये देखिए आपको बॉल जेन पकड़ लेना है एक बाजू का और उसको थोड़ा सा खींचना है। आपको समझ आ जाएंगे कि उसमें प्ले आपको फील होगा और इसमें भी थोड़ा प्ले आ गया, हाथ से नहीं घूमता। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।